नमस्कार दोस्तों, जय हिंद। स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल सक्सेस विज्ञान में एक कदम सफलता की ओर। दोस्तों, जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं, नवोदय विद्यालय समिति से रिलेटेड जो भी इन्फॉर्मेशन होता है हम आप तक पहुंचाते हैं। कोई भी नोटिस आता है, नोटिफिकेशन आता है, तुरंत हम आपको वीडियो के थ्रू पहुँचाते हैं। और हमने जब स्टाफ नर्स का नोटिस आया था डीवी के लिए, तभी बताया था कि जब इसका डीवी समाप्त होने वाला होगा उसी समय नया नोटिस देखने को मिल सकता है। तो नया नोटिस आ चुका है, तो देखते हैं नोटिस में क्या है, किसके विषय में है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं, शॉर्टलिस्टेड कैंडिडेट्स फॉर इंटरव्यू टू द पोस्ट ऑफ असिस्टेंट कमिश्नर। असिस्टेंट कमिश्नर के लिए है ये, इंटरव्यू के लिए देख सकते हैं। तो 25/8/2022 कल रात में ही ये नोटिस आया था। तो नोटिस को डाउनलोड करके आपको दिखाते हैं क्या है, इसके बाद बताएंगे कि और बाकी पोस्ट के लिए कब तक नोटिस आ सकता है, डीबी और स्किल टेस्ट के लिए। तो इसको डाउनलोड करते हैं। तो देख सकते हैं यहाँ पे नोटिस को डाउनलोड कर लिए हैं। तो कब आया है, 25/8/2022 को है, और असिस्टेंट कमिश्नर के लिए है, असिस्टेंट कमिश्नर एडमिनिस्ट्रेशन के लिए। तो देख सकते हैं आप यहाँ पे दिया गया है फाइनल मेरिट लिस्ट किसके आधार पर बनेगी। तो फाइनल मेरिट जो बनेगी उसमें वेटेज रहेगा 80% जो रिटन हुआ था, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट रिटन। उसके बाद 20% मार्क्स जो जुड़ेंगे इंटरव्यू के होंगे। इसके लिए किस पोस्ट के लिए, तो देख सकते हैं असिस्टेंट कमिश्नर के लिए। देख लेते हैं कितने लोगों को बुलाया गया है। तो इसमें सीटें बहुत कम थी, इसीलिए देख सकते हैं 20 लोगों को बुलाया गया है इसमें। इसके अलावा एडमिनिस्ट्रेशन वाला जो पोस्ट थी उसके लिए केवल 6 लोगों को बुलाया गया है। तो टोटल 26 लोगों को बुलाया गया है। तो अब बात करते हैं और बाकी पोस्ट के लिए कब तक नोटिस आ सकती है, तो दिखाएंगे आपको। तो बात करते हैं कि अगला पोस्ट कौन सा हो सकता है। तो अगला पोस्ट की बात करें तो नोटिस आएगी 5-7 तारीख तक देखने को मिल सकती है, जो कि लैब अटेंडेंट और कैटरिंग असिस्टेंट के डीबी के लिए हो सकती है नोटिस। तो सब लोग अपना डॉक्यूमेंट तैयार रखिए। इसके अलावा जिसका स्किल टेस्ट होना है, जैसे कि मैथ हेल्पर हो गया, इलेक्ट्रीशियन कम प्लम्बर हो गया, और जेएसए हो गया, और स्टेनोग्राफर हो गया, इन लोगों का उसके बाद आ सकता है। सितंबर में ही देखने को नोटिस मिल सकता है, और अक्टूबर में जहाँ तक चांस है ये आपका स्किल टेस्ट करा लिया जाएगा। तो जिसका भी जेएसए का और स्टेनोग्राफर का है, ये लोग अपना टाइपिंग और शॉर्ट हैंड अच्छे से करते रहें, क्योंकि यहाँ पे अगर आप अच्छा प्रैक्टिस किए रहेंगे, बढ़िया आपकी टाइपिंग होती रहेगी, बढ़िया स्पीड रहेगी, तभी वहाँ पे आप कर पाएंगे, क्योंकि वहाँ पे थोड़ा दिक्कत भी होती है। तो यहाँ पे अच्छी स्पीड आप अपना निकालते रहिए, रोज़ प्रैक्टिस करिए। और बाकी मेस हेल्पर वालों का भी स्किल टेस्ट होना है, वो भी सितंबर या अक्टूबर में हो सकता है। और फाइनल मेरिट की बात करें, बहुत लोग पूछ रहे हैं कि ज्वाइनिंग कब तक होगी। तो ज्वाइनिंग तो जब सबका डीबी कंप्लीट हो जाएगा, फाइनल मेरिट आने के बाद ही ज्वाइनिंग होगी। तो दिसंबर के पहले तो नहीं लग रहा है ज्वाइनिंग होगी, दिसंबर में ज्वाइनिंग हो सकती है। तो अभी धैर्य बनाए रखें, जिसका भी अभी डीबी और स्किल टेस्ट बाकी है, सब लोग अपना तैयारी किए रहें। तो वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें, और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन वाला बेल ऑन कर लें, जिससे नोटिस आपको मिलता रहे। नोटिफिकेशन कोई भी वीडियो हम डालें तुरंत आपको नोटिफिकेशन पहुंच जाएगा। धन्यवाद, जय हिंद।